नमस्कार दोस्तों, मैं कपिल नेहरा आज फिर आपके लिए लेकर आया हूँ सैमसंग का रेफ्रिजरेटर। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं। जो भी मेरी लेटेस्ट वीडियो आए उन्हें जल्दी पाने के लिए, प्लस लाइक ज़रूर करें दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो। आज मैं लेकर आया हूँ एक सैमसंग का डबल डोर रेफ्रिजरेटर। इसका मॉडल आपका होगा RT28N3342D2, RT28N3342D2। और इस रेफ्रिजरेटर के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। इसका प्राइस होता है 27,800 रुपये, 27,800 रुपीज़। इसका साइज़ होगा आपका 253 लीटर का रेफ्रिजरेटर होता है। और ये आपका फ्रोस्ट फ्री रेफ्रिजरेटर है, डबल डोर रेफ्रिजरेटर भी हम इसे बोल देते हैं। ये आपको मैं दिखा देता हूँ इसके अंदर का स्पेस। ये इसके फ्रीज़र का स्पेस दिया हुआ है दोस्तों। अंदर फ्रीज़र में काफ़ी स्पेस है। अलग से फ्रीज़र में रखने के लिए आइस, जो आपका आइस के लिए होता है, आइस वो अलग दिया हुआ है नीचे की तरफ फ्रीज़र के अंदर रखा हुआ है। बहुत अच्छी इसकी शेल्फ दी हुई है। आप सफाई करने के लिए, साफ़ करने के लिए इन्हें आसानी से बाहर निकाल सकते हैं, दोबारा लगा सकते हैं। सारी शेल्फ इसी तरीके की दी हुई है। 2 लीटर की बोतल आ सकती है यहाँ पर आपकी। आइए मैं आपको दिखा देता हूँ। 2 लीटर की बोतल आप यहाँ पर आसानी से रख सकते हैं। इसमें आप एक्स वगैरह रख सकते हैं, उसके लिए ट्रे दी हुई है। नीचे का स्पेस दिया हुआ है, कोई छोटी बोतल आप रखना चाहें 2 लीटर या उससे छोटी। इसके अलावा दोस्तों अंदर शेल्फ में अगर आप देखेंगे तो काफ़ी स्पेशियस शेल्फ है। ये फ्रेश रूम स्पेस दिया हुआ है, यहाँ पे आप फ्रूट्स वगैरह रख सकते हैं। नीचे की तरफ शेल्फ जो है ये एडजस्टेबल है, ऊपर नीचे आप इन्हें निकाल के एडजस्ट कर सकते हैं, आसानी से ये दोनों निकल जाएंगी। यहाँ पर टेप लगी हुई है, इन टेप को हटा के, नया रेफ्रिजरेटर इसलिए टेप लगी हुई है इसके अंदर, आप इसे शिफ्ट कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों मैं आपको दिखा दूँ, बहुत ही खूबसूरत रेफ्रिजरेटर है। और इस खूबसूरत रेफ्रिजरेटर के में आप देखेंगे बहुत ही अच्छा फ्लावर डिज़ाइनिंग दी हुई है। साथ ही ये लेदर कोटिंग होता है साइड से, आसानी से अगर आप देखें तो बच्चे स्क्रैच मारे तो जल्दी से स्क्रैच नहीं आएंगे इसके ऊपर। और मैं आपको रिकमेंड करूँगा, अगर आप डबल डोर रेफ्रिजरेटर लेने जा रहे हैं कोई 250 लीटर के साइज़ में, तो यह रेफ्रिजरेटर आपके लिए बेस्ट होगा। थैंक यू दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।